السلام علیکم. آج کل بہت نعرے لگ رہے ہیں، نیب والے کہتے ہیں کہ ہم سب کا احتساب بلا تفریق کریں گے، اور فوج کی جانب سے اس کی کافی سپورٹ نظر آ رہی ہے، بلکہ تین جرنیلوں کے خلاف جو مقدمات شروع ہوئے اس کو بھی ایک انڈیکیشن کے طور پر بتایا جا رہا ہے. یہ انڈیکیشن ہے ہماری جانب سے کہ آئندہ سے اگر کوئی فوج کا افسر بھی جو ایسے کاموں میں ملوث ہو جو اکاؤنٹیبلٹی کے زمرے میں آتے ہوں اور نیب کو اس پہ کارروائی کرنی ہو تو فوج اس میں رکاوٹ نہیں بنے گی. یہاں سے سوال اٹھ جاتا ہے جنرل پرویز مشرف کے متعلق، جہاں سے عدالت کا حکم بھی موجود ہے، اور حکومت کو طاقت تب ملے گی کہ اگر فوج اس کے لیے یہ راستہ کھلا چھوڑ دے کہ ٹھیک ہے یہاں جنرل پرویز مشرف کے خلاف کارروائی بنتی ہے. آرٹیکل 6 کی تو پہلے ہی ایک پینڈنگ کیس ہے، آئین توڑا ہوا ہے اور آئین کے تحت سزا ان کی یہی بنتی ہے، اور نیب کی بھی جو کارروائی بنتی ہے وہ بھی آپ کریے. وہاں سے گرین سگنل ہوگا تو تبھی حکومت وقت ان کے خلاف موو کر سکے گی. ماضی کی ان کی کہانی ہمارے سامنے بڑی واضح اور کلیئر ہے. ایک سچویشن تھی جس میں شہباز شریف اور چودھری نثار نے ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی تھی فوج کے ساتھ، اور وہ انڈرسٹینڈنگ اس وقت زیادہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت اس لیے بھی پیش آئی کہ جنرل داہیل شریف کے بڑے بھائی میجر شبیر شریف شہید نشان حیدر ان کے ساتھ ان کے مراسم تھے، اور وہ آرمی چیف کی حیثیت سے اپنے بڑے بھائی کے اس تعلق کو ایک پاسداری اس کی رکھ رہے تھے، اس کی عزت اور نباہ رکھنا چاہ رہے تھے کہ وہ جو تعلق ان کے بڑے بھائی کا تھا اس کو وہ بھی رسپیکٹ دیں. چودھری نثار اور شہباز شریف نے وہ جو انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی اس کے مطابق یہ تھا کہ مشرف صاحب کو پیش ہونا تھا عدالت کے سامنے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی والدہ کی عیادت کے لیے باہر جانا تھا اور واپس نہیں تھا آنا. یہ ڈیل درمیان میں ٹوٹ گئی. وہ خواجہ صاحب کی ایک بڑی زوردار تقریر کا اکثر اوقات ذکر آ جاتا ہے، وہ تقریریں ہوئیں کیبنٹ کے اندر اور حکومت بیک ٹریک کر گئی اور وہ معاملات ان کے بگڑ گئے، اور معاملات ایسے بگڑے کہ فوج کے ساتھ تعلقات جو تھے اس کے بعد وہ بھی راہ راست کے اوپر نہیں آئے. جنرل مشرف بہرحال اس کے بعد جیسے بھی عدالتی فیصلے ہوئے اس کے نتیجے میں پاکستان سے باہر چلے گئے اور پاکستان سے جا کے واپس نہیں آئے. آج کل ان کی جانب سے خبریں آ رہی ہیں اور ان کے ترجمان کہہ رہے ہیں کہ وہ جلدی پاکستان آنا چاہتے ہیں، ان کو سیکیورٹی دی جائے. واپس آتے ہیں تو آرٹیکل 6 کا مقدمہ ان کا تیار کھڑا ہے، ان کو آ کے فیس کرنا ہے. اس کے علاوہ انہیں حساب دینا پڑے گا جو پاکستان سے باہر جائیدادیں خریدیں وہ پیسے کہاں سے آئے، اس کے متعلق بھی حکومت وقت ان سے یقیناً سوال کرے گی. اس کے علاوہ اور جو مقدمات تھے ان کے حوالے سے یا اور ان کے اوپر جو الزامات ہیں جس میں بگٹی صاحب کا مقدمہ ہے، 12 مئی کے واقعات ہیں، اس کا بھی یقیناً ان کو جواب دینا پڑے گا. ان کے ترجمان ڈاکٹر محمد امجد ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں. کیا فیصلہ کیا ہے، جنرل صاحب کب تشریف لا رہے ہیں؟ فیصلہ تو یہ بہت پہلے کا ہوا ہے کہ انہوں نے آنا ہے، کیونکہ جب تک وہ آ نہیں جاتے تب تک یہ کیسز آگے پروسیڈ نہیں ہوں گے اور ان کا فیصلہ نہیں ہوگا، اور اس لیے انہوں نے بارہا اپنے انٹرویوز میں کہا ہے کہ میں واپس آنا چاہتا ہوں. اب چونکہ جو اسپیشل کورٹ ہے انہوں نے کچھ مہینوں سے 8-9 مہینوں سے وہ پینڈنگ تھی ان کی ہیئرنگ، اب چونکہ پہلا ایک ڈیٹ گزر گئی ہے تو انہوں نے ان کو بلایا تو وہ انشاءاللہ تشریف لائیں گے. کب؟ اسی سلسلے میں جی یہ بھی آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ قریب، کیونکہ کل ہماری یہاں پہ میٹنگ ہے، ہمارے جو الائنس اتحادی جماعتیں ہیں، پرسوں پھر دبئی میں ہیں، اس کے بعد پھر ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو ارینجمنٹ ہمیں چاہیے یا جو ہم نے حکومت کو کہیں اگر وہ ہو گئے تو انشاءاللہ پھر وہ نیکسٹ منتھ آ جائیں گے. کبھی آپ نے سنا ہے کہ ایک شخص جو عدالت کو مطلوب ہو یا لا انفورسمنٹ کو مطلوب ہو وہ اپنی شرائط کے اوپر واپس آنا چاہ رہا ہو؟ آپ کو تو جو قانون کا حکم ہے اس کو ماننا ہے، آپ اپنی شرائط پہ آنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، شرائط ہم نے رکھی. دیکھیں بات سنائی، وہ ایک سابقا آرمی چیف بھی ہے، سابقا پریزیڈنٹ بھی ہیں، پھر آپ کو پتا ان کی لائف کو تھریٹ ہے. صرف ان کو ہی نہیں ہے بلکہ جہاں پہ بھی وہ جائیں گے وہاں پہ کوئی اگر انسیڈنس ہو جاتا ہے تو اس سے صرف ان کو نقصان نہیں ہوتا، اس میں جو ارد گرد لوگ ہیں ان کو بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتا ڈسٹرکٹ کورٹ میں بھی یہ بلاسٹ ہو چکا اور کئی جگہوں پہ ایسے واقعات ہوئے. ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کو پہلے سیکورٹی دی ہوئی تھی یا ان کی بنتی ہے وہ آپ دے دیں. ہم نے تو کوئی شرط رکھی نہیں ہے، سیکورٹی کوئی بڑی شرط نہیں ہے، یہ تو کسی بھی مطلب پوزیشن کے مطابق اور سچویشن کے مطابق جو ہے حالات کے مطابق وہ سیکورٹی دیتے ہیں. آئی تھنک کہ گورنمنٹ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی، وہ دے دیں گے، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو آپ کہیں کہ جی ہم نے پہلے کوئی شرط لگا دی ہے. امجد صاحب آپ کی طرف سے ہے تو یہی ہے، مشروط واپسی کی آپ بات کرتے ہیں کہ ہم اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ آئیں گے. اگر اس کا موازنہ ہم کریں فارمر آرمی چیف کا فارمر پرائم منسٹر کے ساتھ، اور 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہوئے ہیں نواز شریف، وہ بھی اپنے مقدمات فیس کر رہے ہیں، بے نظیر بھٹو اس نے اپنے مقدمات فیس کیے، ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے مقدمات فیس کیے، تو جو فارمر ہو جاتا ہے وہ فارمر ہی ہوتا ہے، کرنٹ نہیں ہوتا، اس کو یہ چیز تو آپ کو ملحوظ خاطر رکھنی پڑے گی.
देखिए जो करंट आर्मी चीफ होता है या सदर होता है उसकी सिक्योरिटी बिल्कुल ही डिफरेंट है। आपको पता हुआ इतने लंबे लंबे काफले लेके चलते हैं। अभी नवाज शरीफ साहब हालांकि वो नाहल भी है, माजूल वजीर आजम है, अब उनका प्रोटोकॉल उसी तरह चल रहा है। उनको गवर्नमेंट भी सिक्योरिटी दे रही है, एजेंसियां भी दे रही है, हुकूमत भी दे रही है। वो जाते हैं अदालत में पेश होने और प्रोटोकॉल ऐसे होता है जैसे कोई वजीर आजम कहीं पे तकरीर करने आ रहे हो, जलसों में जाते हैं तो वहां आपके सामने जो भी सिचुएशन है। अब चूंकि उनकी अपनी हुकूमत है, बेशक वो वजीर आजम नहीं, उनकी अपनी हुकूमत है, वो सब फैसिलिटीज उनको दे रही है। यहाँ से निकलते पंजाब हाउस, पंजाब हाउस से निकलते हैं कि वजीर आजम हो, उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जहां तक मुशर्रफ साहब है, आप अगर ये कहेंगे जी नवाज शरीफ पेश होता, वो नहीं होते। क्यों नहीं पेश हुए? मुशर्रफ साहब 17 दफा पेश हुए, यानी 17, और उसमें सिंध हाई कोर्ट में भी पेश हुए, पिंडी हाई कोर्ट में पेश हुए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। वो दहशत गर्दी की जो अदालत पिंडी में है, यहाँ इस्लामाबाद कचहरी में, उसमें भी पेश हुए, मजिस्ट्रेट के पास भी हुए। अभी अगर नहीं पेश हुए तो सिर्फ एक क्वेटा वो नहीं गए, वहां पे उनको सिक्योरिटी की वजह से उन्हें इजाजत नहीं मिली वहां जाने की, तो वो तमाम जगह पेश हुए। जैसे पहले उतरे अब भी पेश हो जाएंगे, गए हैं तो वो कुछ चोरी नहीं गए, सुप्रीम कोर्ट ने इजाजत दी, हुकूमत ने इजाजत दी, वो चले गए। और उस वक्त बिल्कुल किसी से कोई एग्रीमेंट करके नहीं गए थे मैं जा रहा हूँ तो मैं सुबह वापस आ जाऊंगा या फलां टाइम आ जाऊंगा। अब उन्हें बुलाया गया है, इंशाल्लाह जरूर आएंगे। ना तो कोई हमारी टर्म्स एंड कंडीशन है, ना ही हम कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई फेवर मांग रहे हैं। कब आएंगे, कब आएंगे जनरल साहब? मैंने अभी आपसे अर्ज किया ना कि अभी हमारी परसों मुशावरत है, उसमें हम फैसला करेंगे और इंशाल्लाह विद इन अ मंथ हमारा प्लान है कि वो आ जाए। लेकिन जो आपसे पहले भी जिस तरह मैंने बताया कि जिस किस्म की सिचुएशन है उसके मुताबिक हालात तो पैदा करने हैं ना, सिक्योरिटी तो देनी, पहले रेंजर्स ने दी, इंटीरियर मिनिस्ट्री ने खुद उनको इजाजत। आप अभी भी अपनी चॉइस पे आना चाहते हैं, अपने फैसले पे आना चाहते हैं, आप अदालत को तो आप क्या चाहते हैं कि वो एयरपोर्ट पे आए और जाके वो कोर्ट में पेश हो? अगर खुदा ना खास्ता कोई उनके ऊपर कोई अटैक करता तो उससे और भी बेगुनाह लोगों की जान चली जाए। ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है, हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है उनकी जान। हुकूमत की जिम्मेदारी तो हम तो यही कह रहे हैं ना, हुकूमत की जिम्मेदारी है कि बंदे को सिक्योरिटी दे। वो कह रहे हम दे रहे हैं, अरेंजमेंट कर दे तो आ जाएंगे, कोई इसमें तो कोई बात ही नहीं। हमने कोई ये नहीं लिखा कि ऐसी सिक्योरिटी हो, वैसी सिक्योरिटी हो, इतने बंदे हो, इतनी गाड़ियां हो, काफले हो। हम तो सिक्योरिटी मांग रही है जो नवाज शरीफ को इस वक्त मिली हुई है, हम कहा मांग रहे हैं वो? हमने तो कहा नॉर्मल जो एक्स आर्मी चीफ एक्स प्रेसिडेंट की होती है वो परफेक्ट करे। फिर उनके चूंकि आपको पता ही है उनके ऊपर पहले भी कितने अटैक हो चुके हैं, और अफगान इशू पे, तालिबान इशू पे, वो एक सेंसिटिव चीज है। तो हम तो इसलिए कह रहे हैं, वरना हमने उनको क्या कहा? पहले जब वो उन्होंने उनको अरेस्ट के ऑर्डर दे दिए थे तो वो खुद जाके अगले दिन पेश हो गए, फिर वो उसको सब जेल करार दिया, जेल के अंदर रहे, कराची उनको कहा कराची चले गए। आप कहते पेश नहीं होते, इसी कोर्ट में ये जो स्पेशल कोर्ट है इसमें मुशर्रफ साहब पेश हुए, उन्होंने एक अपना बयान उस वक्त रिकॉर्ड करा दिया, वो बयान कार्रवाई का हिस्सा है। अब अगर मजीद कुछ पूछना चाहते हैं तो वो बता देंगे, इसमें हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस कोर्ट के सामने कितनी दफा पेश हुए? एक दफा। मेरे भाई ये जो है ना साहब, ये जो आर्टिकल 6 में उन्हें एक दफा पहले बुलाया था वो पेश हुए, अभी बुलाया, अभी फिर चले जाएंगे। 9 महीने आर्टिकल 6 की, आर्टिकल 6 के नीचे जो एक्ट बना हुआ है उसकी सजाओं का आपको इल्म है कि दो सजाएं उसकी क्या है? जी किसको इल्म नहीं है। अगर ये सोचे कि आर्टिकल 6 किस किस पे लग जाता है, क्या अगर आप मुल्क तोड़ने की बात करें, पंजाब को अलग करने की बात करें, या आप शेख मुजीब की वो उस वक्त की बात करें, तो ये जो हमारे अभी साबका वजीर आजम वो जो जो बयान दे रहे हैं, इस तरह फौज के खिलाफ दे रहे हैं, अदलिया के खिलाफ दे रहे हैं, तो आर्टिकल 6 तो उन पर भी लग, बहुत सारों पर लगता है। ये तो आप अदालत को बोलिए, लेकिन जो आइन के अंदर तरीकाकार है उसके तहत वफाकी हुकूमत उसकी वजारत दाखिला का एक मजाज अफसर वो दरख्वास्त दायर करता है जिसके तहत आर्टिकल 6 की कार्रवाई शुरू होती है। मुझे और आपको भी इख्तियार नहीं है कि जाके सुप्रीम कोर्ट से कहें कि इसके ऊपर आर्टिकल 6 लगा दो। नदीम साहब जब नई हुकूमत आएगी तो वो भी इनके ऊपर लगाएगी। ये कि जिनका अपना वजीर आजम है, अपनी पार्टी नई हुकूमत इनके ऊपर क्यों लगाएगी? साहब ये तो आपकी ख्वाहिश हो सकती है, क्यों लगाएगी? उन्होंने आइन तोड़ा, थोड़ा है जिसने आइन तोड़ा है उसके ऊपर आर्टिकल 6 लिखा हुआ है। देखिए आर्टिकल 6 में सिर्फ आइन की बात नहीं है, बहुत सारी चीजें आ जाती है ना। यानी आर्टिकल 6 है मुल्क से बगावत, मुल्क के खिलाफ साजिश करना, बहुत सारी बातें हैं। ये सिर्फ नहीं है कि किसी ने आइन जो है सस्पेंड किया तो वो आर्टिकल 6 है, जो और मुल्क के खिलाफ इकदाम लोग करते हैं उसके ऊपर कोई आर्टिकल 6 लग ही नहीं सकता। हमें पता है कि उसकी क्या सजा है, लेकिन उसके अंदर ये भी लिखा हुआ है कि जिसने ये किया या जिसने करवाया या जिसने
किया या जिसने साथ दिया वो सब उसके जुम्मे में आते हैं। जिन लोगों ने करवाया साथ थे उनको तो इन्होंने गोद में बैठाया हुआ था, उनको तो इन्होंने वजारते दी हुई थी, एक उस बंदे को अलग करके उन्होंने कर दिया। वो कौन कौन था, वो कौन कौन था जो डॉक्टर साहब, वो कौन कौन है जिसको इन्होंने गोद में बिठाया हुआ? तो जाहिद आमिर साहब जो लॉ मिनिस्टर थे, ये उसी जमाने की बात है ना, समरी उन्होंने तैयार की थी, उसको तो इन्होंने वजारते कानून दी हुई थी। अब उनको इसलिए हटाया जब ये वो क्या कहते हैं, जब ये तहरीक चली थी लबैक या रसूलल्लाह वालों ने चलाई थी, आपने काफ लीग बनाई थी, अब मियां साहब ने काफ लीग से बंदे वापस तोड़ लिए। ये जो घूमने वाले लोग होते हैं ना, इसी तरह घूमते हैं, किंग्स पार्टी के साथ ज्यादा देर निभा नहीं होता। नहीं, वो उनका हक क्या, ले जाते हैं, ले जाए वो काफ लीग के सारे बंदे ले जाए, लेकिन हम बात ये कर रहे हैं जिसने जिसने इस उनके, अगर मुशर्रफ साहब ने ये जो आईन सस्पेंड किया, आप इसको जुर्म समझते हैं, जुर्म समझती है, तो उस जुर्म में शरीके कार कोई भी हो, चाहे वो काफ लीग का हो या नून में चला गया हो या हमारे साथ हो या पीटीआई में, तो वो भी कसूर वाला। सिंगल आउट कर दिया नदीम साहब, सिंगल आउट करके मैं आपका शुक्र गुजार हूँ आप हमारे सर्वे, लेकिन जनरल साहब को अदालत के हुक्म के तहत सामने पेश करिए, शरायत नायद करिए, हुकूमत का काम है उनको तहफ़ दे। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब, आप बताइए, आपको भी अदालत का हुक्म है, आपने कार्रवाई शुरू करनी है, उनको वापस पाकिस्तान लाना है, अदालत के सामने पेश करना है और तहफ़ भी देना है। जी हाँ, ये तमाम चीज़ें होंगी। अभी तो वो कह रहे हैं कि वो तशरीफ़ लाएंगे, और अगर वो तशरीफ़ लाएंगे तो उनको तहफ़ जो है वो ज़रूर, अगर वो लाएंगे, अगर वो नहीं लाते फिर तो फिर वो की जो कानूनी तौर पे जो चारा जोई की जा सकती है वो की जाएगी। उसके लिए कुछ चीज़ें तो शुरू हुई भी हैं, जो उनके पासपोर्ट के हवाले से बातचीत हुई थी, लेकिन अभी क्योंकि वो यकीन दिला रहे हैं कि वो तशरीफ़ लाएंगे तो उम्मीद है कि वो एक पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड उनका कैंसिल करके, तो आप दुबई की हुकूमत से यूएई की गवर्नमेंट से फिर बातचीत शुरू करेंगे कि उन्हें पाकिस्तान एक्सट्रैडाइट किया जाए, पाकिस्तान लाया जाए। बिल्कुल, मगर अभी तो हमें उम्मीद है कि वो जिस तरह कहकर गए थे उसके मुताबिक वापस आएंगे। उन्होंने दावा भी किया है, कहा भी है कि मैं वापस आऊँगा, तो आए, तशरीफ़ लाएँ, अपने मुकदमात जो है उनको, लेकिन वो पॉलिटिकल रिजॉल्व मौजूद है जो चाहिए इस काम के लिए। और क्या एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से एक तासुर आता है, माजी के अंदर तो एक सिचुएशन थी, क्या अभी भी वो सूरत हाल है कि दबाव होगा या अभी ऐसा कोई दबाव नहीं? देखिए, तासुर तो खुद परवेज़ मुशर्रफ साहब ने दिया उस वक्त, दिया जब जनरल राहील थे। हाँ, मगर उन्होंने कहा कि मेरी मदद की और मुझे यहाँ से निकलवाया और यहाँ तक कहा कि दबाव डाला अदलिया पे छोड़ने के लिए, तो ये तमाम बातें तो वो खुद करके ये खास किस्म का तासुर जो है वो दे रहे हैं। और उससे लेकिन अभी इस्टेब्लिशमेंट की जानब से ये तासुर दिया जा रहा है कि वो अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी तो और रूल ऑफ लॉ के लिए हैं, आइन से ऊपर और अदालत के ऊपर कोई चीज़ नहीं मानेंगे। तो फिर ये बहुत अच्छी बात है जी, अगर ऐसा होगा तो कोई दबाव नहीं होगा ना अदालत पे ना एडमिनिस्ट्रेशन एग्जीक्यूटिव पे, और वो आएंगे अपना मुकदमा जो है उसका सामना करेंगे। मेरे ख्याल में आपको इस टेस्ट केस के तौर पर लेना चाहिए, क्योंकि एक जुमला जो रेड लाइन के तौर पर इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इस्तेमाल किया जाता है वो ये है कि इदारों का तहफ़ और उनकी हुरमत, अदालत का जो हुक्म है वो हर एक को मानना पड़ेगा, तो आप जनरल मुशर्रफ के ऊपर इसे टेस्ट केस के तौर पर अदालत का हुक्म तो माना जा रहा है। वजीर आजम को पानामा से शुरू करके इकामा पे भेज दिया घर, मगर उनका हुक्म माना, यहाँ भी टेस्ट हुक्म माना। जी, टेस्ट करेंगे, हम तो तैयार हैं। बात तो ये है कि वो यहाँ से गारंटी करके गए हैं और अदालत के हुक्म के मुताबिक गए हैं। आपको याद होगा कि हमने हाई कोर्ट के अंदर इनको ECL पे डाला था, उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर अपील की, हाई कोर्ट ने कहा आप इन्हें ECL में नहीं डाल सकते। उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर वफाकी हुकूमत ने अपील की, सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड किया फैसला सिंध हाई कोर्ट का और कहा कि आप इन्हें ECL में नहीं डाल सकते, लेकिन अगर किसी और मुकदमे में डालना चाहें तो डाल लें। वफाकी हुकूमत को इख्तियार दिया था कि उनकी मूवमेंट को अगर रेगुलेट करना चाहते हैं तो आप कर लें, मगर नहीं, देखिए मैं नहीं, दो बातें, एक उन्होंने कहा कि इस केस में आप उनको ECL पे नहीं डाल सकते क्योंकि यही फैसला था सिंध हाई कोर्ट का, लेकिन अगर किसी और केस के अंदर आप उनको रोकना चाहे, रेगुलेट करना चाहे तो डाल। जी हाँ, आपने नहीं की, मगर फिर हम क्या को नया केस बनाते तो फिर ही डालते। केस तो बड़े थे, चलें, लाल मस्जिद है, 12 मई है, जली साहब का केस है, कई केस है। अभी दोबारा से आ जाएंगे तो यहाँ पे अदालत में फैसला हो जाएगा इंशाल्लाह। चौधरी सरवर साहब, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे, आपको खुशामदीद भी कहता हूँ प्रोग्राम में, जनरल मुशर्रफ के ऊपर कार्रवाई का आगाज होना चाहिए, अक्रॉस दी बोर्ड अकाउंटेबिलिटी नवाज शरीफ के ऊपर तो नहीं, बाकियों के ऊपर भी होनी चाहिए? देखिए जी, मैं तो ये समझता हूँ कि जब हम अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, जब हम रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, तो रूल ऑफ लॉ जो है वो पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम जो है उन पे अप्लाई होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में या दुनिया में कहीं भी अगर आप चाहें कि 95% लोग जो हैं वो तो कानून की पाबंदी करें और जो ताकतवर हैं, जो अशराफिया है, जो अलीट है,
वो उतना बड़ा पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जितना बड़ा कोई कानून को तोड़ सकता है उसका कद काठ जो है इस बात से नापा जा सकता है जो कानून के सामने बिल्कुल जवाबदेह नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि अब एक ऐसा वक्त आ रहा है और इंशाल्लाह यकीनन आएगा जिसमें कानून का जो है हर एक पे लागू होगा, चाहे वो कोई ताकतवर है चाहे वो कोई कमज़ोर है। और मैं समझता हूँ कि अगर कोई करप्शन में इन्वॉल्व है, चाहे उसका ताल्लुक अफवाज पाकिस्तान से हो, चाहे उसका ताल्लुक अदलिया से हो, चाहे उसका ताल्लुक ब्यूरोक्रेसी से हो, चाहे उनका ताल्लुक सियासतदानों से हो, सब का जो है उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। जहाँ तक जनरल मुशर्रफ साहब का ताल्लुक है, अगर उनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, मैं समझता हूँ कि उन्हें वापस आना चाहिए, गैर मशरूत वापस आना चाहिए और अदालत के जो अहकाम हैं उनको मानना चाहिए और अपनी सफाई जो है वो अदालत में देनी चाहिए। और फिर उसके बाद जो अदालत फ़ैसला करे उस फैसले को भी फिर तस्लीम जो है वो करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये एक रस्म चल पड़ी है कि अगर फ़ैसला मेरे हक में आता है, जज जो है बिल्कुल गैर जानबदार है, जजेस बहुत अच्छे हैं, उनके फ़ैसले बड़े अच्छे हैं, अगर मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला आता है तो मैं कहता हूँ कि ये साइड ली गई है, इसमें कोई कंस्पिरेसी हो गई है, इसमें कोई एस्टेब्लिशमेंट का हाथ हो गया है। तो मैं समझता हूँ कि अब हमें जो शकूक व शुबहात हैं एक दूसरे के बारे में, ये जो परसेप्शंस हैं, उनको ख़त्म करके हमें आगे बढ़ना होगा और इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ लाना होगा। लेकिन नदीम मलिक साहब, मैं ये बात जरूर कहना चाहता हूँ, कायरा साहब को भी प्रोग्राम में शामिल कर लें। कायरा साहब, आपको भी खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। जनरल परवेज मुशर्रफ, ये अदालत का भी इम्तहान है बाकायदा, हुकूमत वक्त का भी है और फौज का भी है। जब रूल ऑफ लॉ की बात की जाए तो रूल ऑफ लॉ यकसा नफाज उसका सबके ऊपर होता है। मोहतरमा का एक जुमला, कैंगरू कोर्ट्स और चमक के तहत फैसले होते हैं, वो आज भी आपको भी याद होगा, हमें भी याद है। ये मेरे ख्याल में इम्तहान की घड़ी आ गई है सारों के लिए। क्या वो जनरल मुशर्रफ के ऊपर निज़ाम का यकसा नफाज होना चाहिए? नवाज शरीफ को सर नगूं करना चाहिए अदालत के सामने? दोनों फैसलों के लिए बड़ा मौजूद वक्त है, जल्द ही आने वाला है। आप जहां तक लफ्ज चाहिए है कि उनको ऐसा करना चाहिए तो बिल्कुल होना चाहिए। जनरल मुशर्रफ का क्या, सबका, वो आज बैठे वजीर आजम का और आज बैठे जजेस का और आज बैठे जनरल्स का भी होना चाहिए, माजी वाले का भी होना चाहिए, माजी वाले सियासतदानों का भी होना चाहिए, मीडिया का चाहिए, तो सबका अक्रॉस द बोर्ड चाहिए। सवाल यह है कि क्या ये हो सकता है? मुझे रिसेंट पास्ट में, कुछ ज्यादा दूर पुराने नहीं, जनरल मुशर्रफ के अपने केस में अदालतें कितनी बेबस रहीं, यही सुप्रीम कोर्ट थी बिल्कुल बेबस बैठी थी, यही अदालतें थी बेबस बैठी थी। जनरल मुशर्रफ अदालत में जाते हुए स्पेशल कोर्ट से हॉस्पिटल चले गए और फिर हॉस्पिटल में क्या नहीं था। आज शर्जील मेमन के ऊपर तो जाके बिल्कुल चेक हो सकता है और होना चाहिए, क्यों ना हो, लेकिन क्या सारी कौम को नहीं पता था कि जनरल मुशर्रफ को हार्ट का कोई ऐसा इशू नहीं था? बट इवन देन वो हॉस्पिटल में रहे, सारी कौम ने देखा। फौज को चाहिए कि उनको पेश कर दे, बिल्कुल कर देना चाहिए, चाहिए तो है, लेकिन और कानून भी है और कानून सबके लिए एक है, बट उसका इस्तेमाल सेलेक्टिव होता है या प्रॉपरली नहीं होता, इसके लिए समाज का दबाव और समाज को साथ खड़े होने की जरूरत है। क्या ये अदालतें, क्या ये हमारे फौज का रिस्पॉन्स एकदम बदल गया कि सबका आर्मी चीफ को अगर पहले निकाला गया है? चौधरी निसार साहब के लफ्ज आपको याद नहीं है, चौधरी साहब ने फरमाया जब जनरल मुशर्रफ जा रहे थे, अदालत ने कहा कि उनको आप रोकना चाहते हैं तो रोक ले, जिस केस में हमने कहा है वो सिर्फ एक केस है, तो चौधरी साहब ने कहा जाना है जाते हैं तो जाने दें, जब हमने लाना हुआ तो रेड वारंट निकाल कर ले आएंगे, तो नहीं ला सके, ना चौधरी साहब ला सके, ना मौजूदा वजीर दाखिला ला सके। ये बढ़के जरूर है। आजकल ये मामला इसलिए लाइमलाइट में है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब का केस चल रहा है और मियाँ साहब अपनी मासूमियत की बातें कर रहे हैं या मजलूमियत की बातें कर रहे हैं कि देखे जनाब सियासतदानों के साथ तो ये होता है, फौजी जर्नलों के साथ ये नहीं होता, मुझे साबिक वजीर आजम को, मेरे साथ तो वजीर मुंतखब वजीर आजम इतने वोट लेके आया ये हुआ, और एक साबिक सदर जो था, आर्मी चीफ जो था, उसने कानून वायलेट किया, उस पर आर्टिकल 6 लगा और वो बाहर चला गया और उसको कोई बुला नहीं सकता। तो वो एक इस कंपेरिजन से अपने लिए एक मजलूमियत और एक सिंपति का बहाना बना रहे हैं। बाकी मैं नहीं समझता कि जनरल मुशर्रफ वापस आएंगे या गवर्नमेंट उनको ला सकेगी। अदालतों के ऊपर भी एक बहुत बड़ा दबाव है, क्या हमारा सारा समाज उस दबाव के लिए तैयार खड़ा है? तो मेरी दानिश में, हो सकता है मैं बिल्कुल गलत हूं, मेरी दानिश में अभी हम सफर तय नहीं किया, हाँ मीडिया की अवेयरनेस से, इस डिबेट से, सियासी जमातों की भी कोशिश इसमें शामिल है, इससे एक
माहौल बन जरूर रहा है, लेकिन हमें वही काम है कि इस कानून आईन इदारों इंसाफ फौज इंटेलिजेंस सबको अपने अपने दायरे में रखने के लिए एक ब्रेक ले कानून के साथ साथ मुआशरती दबाव लेना पड़ेगा जो हम क्रिएट नहीं कर पा रहे, और यही एक लेकिन चीज है, यही उन डेवलप्ड एस्टैब्लिशमेंट के लिए और अदालत के लिए तीनों के लिए। एक ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आते हैं तो इन तीनों इदारों का निभाव आइंदा आने वाले दिन आपस में कैसा होगा उसके ऊपर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जमहूरियत की आस्तीन में जितने भी सांप छुपे हुए थे सब आहिस्ता आहिस्ता करके बाहर आ गए हैं। ये दोनों जरदारी और इमरान भाई भाई हैं, एक ही सिक्के का नाम है, एक ही सिक्के का। ये आवाम को धोखा दे रहे हैं। जो मोरे होते हैं वो मोरे भी कभी आवाम के साथ मुखलिस होते हैं कभी? बोलो। कहते थे कि रोक सको तो रोक लो, देखो हमने रोक लिया। अगर मुझे जरदारी के साथ अलायंस करनी पड़ी या उसको सदर बनाना पड़ा, मैं अपनी शक्ल शीशे में कैसे देखूंगा? न किसी खौफ की जरूरत है, न किसी तंबीह की परवाह करूंगा, जो मुझे करना है वो मैं करूंगा। ये तो बयानात हैं हमारे सियासी जमातों के जो सरकर्दा लीडर्स हैं उनके, आपने सुन लिए, अदारों के हवाले से भी और आपस के एक दूसरे से निभा के हवाले से भी, कौन किसको मोहरा कह रहा है, और तमाम का ही तकरीबन किसी ना किसी सियासी ज़िंदगी का जो बड़ा हिस्सा है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी प्यार मोहब्बत में गुजरा है। लेकिन एक स्टेटमेंट और आपको सुनाऊंगा, फिर सवालों जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने भी एक बयान दिया है, वो भी सुन लें, जो इस वक्त PMLN के नौ मुंतखब सदर बन चुके हैं, वो दिखाइएगा। मैं बतौर सियासतदान अपने सियासतदान भाइयों को कहता हूँ, मैं अदलिया को कहता हूं और मैं फौज पाकिस्तान को कहता हूं, मैं पार्लियामान को कहता हूं कि खुदारा आए मिल बैठें, खुदारा मिल बैठें। डॉक्टर साहब लड़ाई वाई छोड़े, मिल बैठें। शहबाज शरीफ साहब सदर PMLN जी, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन उसी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए मिल बैठें जिसका मुकदमा आगे बढ़ाया जा रहा है। और उसके अंदर मैंने तो अक्सर कहा है कि इस बात पे कि हम चाहते हैं कि आइन की बालादस्ती हो, और वो तमाम गुफ्तगू जो अभी तक नहीं हुई, आज़ादी इजहार की गुफ्तगू, आज़ादी ख्याल की गुफ्तगू, बुनियादी जो आपके बुनियादी हकूक हैं उनमें अखलाकियात की गुफ्तगू, ये तमाम गुफ्तगू जो है ये होनी चाहिए थी, पहले हो जानी चाहिए थी, आज तक नहीं हुई तो अब होनी चाहिए। और अगर शहबाज शरीफ के सदर बनने के बाद ओवरऑल जो स्ट्रेटजी है जमात की उसमें कितना फ़र्क आएगा, क्योंकि उनकी सोच बहुत मुख्तलिफ होगी तरीक़ाकार के हवाले से, हो सकता है एंड रिज़ल्ट वो सेम अचीव करना चाहते हो लेकिन तरीक़ाकार वो नहीं अडॉप्ट करेंगे। जी मैं शायद आपने मेरे मुंह की बात छीन ली कि हमारी पार्टी के अंदर कुछ लोगों का ख्याल है, ये है कि पर्स्पेक्टिव ये है कि हमें इतना ज़्यादा तेज़ी से इतना ज़्यादा सख्त बात नहीं करनी चाहिए, इतना ज़्यादा खोल के बात नहीं करनी चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता बात को आगे बढ़ाएं, मंजिल तो वही है, जाना तो वही है, मगर ये ज़्यादा बेहतर तरीका कार है। जबकि दूसरी एक ग्रुप जो हमारे अंदर उनका ये ख्याल है कि नहीं, इस बात को अब खुलना चाहिए, 70 साल बहुत लंबा अरसा होता है और तकरीबन तमाम सियासी जमातें किसी ना किसी वक्त इसकी जद में आ चुकी हैं, मुल्क की जमहूरियत जिसकी जद में आ चुकी है, इसके ज़रिए मार्शल लॉ रही। देखिए वो आपने बिल्कुल ठीक बात की है, जब मुल्क के अंदर रहेगी सिर्फ 30 या 40 साल डिक्टेटरशिप रहेगी तो उसी दौर के अंदर सियासतदान भी आगे निकलेंगे ना। तो जब आपने एक तरीक़ाकार ही जो है वो पूरा हाईजैक कर लिया और उस तरीक़ाकार के अंदर जो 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 ज़रा मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं, पब्लिक सर्विस करना चाहते हैं, ये बात आपकी पूरे तरीके से दुरुस्त नहीं है कि बड़ी मोहब्बत पैदा होगी मुल्क की खिदमत करने के लिए, आप बिसाखियाँ बनते हैं तभी उनको सर्वाइवल का मौका मिलता है। चले मैं आपको बगैर बिसाखियों के मौका आपको एक और एग्जाम्पल देता। देखें कोई भी शख्स जो सियासत करना चाहता है, अगर आपने सियासत के तमाम रास्ते रोक दिए और सिर्फ एक ही फ्रेमवर्क आपने उस वक्त मुल्क पे हावी है तो उसी रास्ते के ज़रिए निकलेंगे ना, मगर जब आप 2-3 मंजिल चलते हैं तो आपको समझ आ जाती है कि इस तरीक़ाकार से मुल्क नहीं बढ़ सकता। तो तकरीबन हर शख्स जो है उसने 2-4-5 साल के बाद ये कहा कि ये तरीक़ाकार ठीक नहीं है, सिर्फ जमहूरी तरीक़ाकार से आगे बढ़ेंगे, और ये बार बार उस तसलसल को तोड़ के एक नए 3-4 लड़कों को लाना उस वक्त के नौजवान लोगों
کو یا خواتین کو پروموٹ کرنا کہ وہ ملک اس کو آگے بڑھائیں اور وہ شاید ہمارے کنٹرول میں رہیں گے، نہ یہ کراچی میں ہوا، نہ یہ اس ملک میں ہوا، نہ بلوچستان میں آج تک ہوا، تو یہ فریم ورک ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ جتنی گفتگو ہونی ہے آئینی اور قانونی ہونی ہے، وہ اسی طرح اداروں کا کیا رول ہے، اگر آئین سازی کرنی ہے تو کیا پارلیمانی اداروں نے کرنی ہے یا کوئی اور ادارہ ہے جو اس سے سپیریئر ہے، جو یہ جج کر سکتا ہے کہ میری مرضی کا آئین اگر بنے گا تو ٹھیک ہے، لیکن میری مرضی کا نہیں بنے گا تو اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا۔ یہ گفتگو اب کھل کے ایک دفعہ ہو جانی چاہیے، یہ تمام ممالک میں ہو چکی ہے۔ اسٹرائک ڈاؤن وہی چیز ہوگی جس کو آپ پھر اپنے ذاتی مفاد، لیکن آپ یہ بھی تو سوچئے کہ اسٹرائک ڈاؤن ذاتی مفاد کو قومی مفاد، چلے میں اس کو الٹا دیتا ہوں، ترجیح دے رہے ہیں، اگر اسٹرائک ڈاؤن کو یہ بھی تو چیز ہو سکتی ہے جو میری مرضی کی نہ ہو، جو میرے اوپر بھی کوئی حدود۔ چودھری سرور صاحب کو گفتگو میں شامل کر لیں۔ چودھری صاحب آپ فرمائیے گا، یہ بہت اہم نقطہ ہے، اہم بحث ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو 1981 سے جن کا سفر ہی جنرل ضیاء اور جلانی کے ساتھ چلتا رہا، اور اس سے پہلے سکندر مرزا، اس سے پہلے ایوب خان، پیپلز پارٹی کے ساتھ پرویز مشرف، پھر پرویز مشرف کے ساتھ، اور اب پرویز مشرف کے ساتھ ہی جو تھے دوبارہ نواز شریف کے ساتھ، جنہوں نے 3 نومبر 2007 کی ایمرجنسی کا ڈرافٹ کیا ہوگا، وہ بھی نواز شریف صاحب کے ساتھ۔ تو یہ اب صورتحال ہے، اس کا باہر بھی تو نکلنا ہے، اس سے کیسے نکلا جائے؟ اس سے جی، ایک تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ یہ آرگو کرتے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت کی کنٹینیوٹی نہیں رہی ہے، جمہوریت آتی ہے پھر مارشل لا آ جاتا ہے، پھر جمہوریت آتی ہے پھر مارشل لا آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو جمہوری ادارے ہیں جس طریقے سے انہیں نشو و نوا کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم آج سے 30 سال 40 سال پہلے والی اپنی ویلیوز دیکھیں، پولیس کی پرفارمنس دیکھیں، اداروں کی صورتحال دیکھیں، تو زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں آپ کو ندیم ملک صاحب بالکل دل کے ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں کہ آج سے 15-20 سال پہلے برطانیہ سے بیٹھے اگر ہم کسی ایس پی کو، ڈی سی او کو ٹیلی فون کر دیتے تھے کہ بھئی یہ اس شخص کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کو مدد کریں، تو وہ شخص اس کی مدد کر کے بتاتا تھا کہ ہاں واقعی اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی، اب ہم نے اس کو ہیلپ کر دیا۔ اب اداروں کی یہ صورتحال ہے کہ میں آپ کو ایمانداری سے کہتا ہوں کہ اگر کسی کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، جھوٹی ایف آئی آر ہوتی ہے، قتل ہوتا ہے، اس کے ملزم نہیں پکڑے جاتے، تو دل نہیں کرتا کہ ان ڈی سیز کو، ان ایس پیز کو فون کریں؟ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایم این اے ایم پیز کے پانڈی بن گئے ہیں، یہ وہ کرتے ہیں جو ان کو کہتے ہیں، چاہے وہ قبضہ مافیا کرے، چاہے وہ جھوٹے پرچے کرے، ظلم کرے، زیادتی کرے، عوام پسیں، غریب پسیں، لیکن انصاف نام کی چیز کہیں بھی نظر نہیں آتی ہے۔ بھئی ہم نے اگر آگے چلنا ہے تو سب سے پہلا کام ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں اداروں کو مضبوط بنانا پڑے گا۔ یہ خالی اس ایم این اے ایم پی اے کا قصور ہے یا اس جج کا بھی قصور ہے جو انصاف کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے؟ میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے فرسٹ منسٹر تھے ڈونلڈ ٹرمپ۔ سرور صاحب یہ آپ کو دونوں کی بات کرنی پڑے گی، ایم این اے ایم پی اے کو تو کہنا آسان ہے کہ یہ چور ہے، گاڑی پر سفر کرتا ہے۔ نہیں چودھری سرور صاحب، آپ میرے سوال کا بھی جواب دیجیے کہ ایم پی اے کو تو کہنا آسان ہے کہ چور ہے، لیکن جو لوگ انصاف کی کرسی پر بیٹھے انصاف نہ کریں اس پہ کیا کہیں گے؟ تو ہیں جی ایم این اے ایم پی اے کو کہنا آسان ہے، اور انصاف کی کرسی پہ بیٹھا شخص اگر انصاف نہ کرے تو پھر اس کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ انصاف تو ہر ایک کے ساتھ ہونا چاہیے، چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ امیر ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آخر حال ہمیں اس سلسلے کو اپنانا پڑے گا، ہمیں اداروں کو با اختیار کرنا پڑے گا۔ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ کے پی کے کی مثال لے لیں، باقی ہمیں کمزوریاں ہوں گی، شاید ہم عوام کی توقعات پہ وہاں نہ پورے اترے ہوں، لیکن ایک بات یقینی ہے کہ وہاں پر پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے، وہاں کا چیف منسٹر، وہاں کے منسٹر، وہاں کے ایم این اے، وہاں کے ایم پی اے جو ہیں وہ کسی پوسٹنگ میں، ترقی میں، تبدیلی میں انوالو نہیں ہے، اس لیے وہاں پر رول آف لا جو ہے بہتر ہوا ہے، کرائم میں کمی آئی ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتیاں نہیں ہوتی ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ دوسرے صوبوں میں بھی ہم ڈی پولیٹیسائز اداروں کو نہیں کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ہم چاہتے ہیں کہ سارے اختیارات جو ہیں وہ پولیٹیشن کے پاس ہونے چاہیے؟ کیوں ہم امپاور نہیں کرتے؟ قاہر صاحب، پہلے اوور آل کانٹیکسٹ میں صوبوں کی پرفارمنس، جب تک ندیم ملک صاحب ہم اداروں کو بعد میں بات کریں گے، قاہر صاحب اداروں کو با اختیار نہیں بنائیں گے، یہ ملک خوشحال نہیں ہو سکتا، یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ قاہر صاحب، جو پاکستان میں ماورائے آئین اقدامات ہوئے، مارشل لا لگتے رہے، اسمبلیاں ٹوٹتی رہیں،
उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अपना एक फैसला दूसरे फैसले से नहीं मिलता, ये हकीकत है और हमारे सामने मौजूद है। यही सुप्रीम कोर्ट 3 साल मुशर्रफ को आइन में तरमीम का अख्तियार दे देती है, जिसकी किसी भी आइन में, ना सिर्फ पाकिस्तान के, किसी दुनिया के आइन में भी हम मिसाल नहीं थे दे सकते। प्रे भी नहीं था किया हुआ, और प्रे तो खैर करते भी तो वो मावरा आइन होना था, वो आइन के अंदर तो वो हो ही नहीं था सकता। तो अदालत ने कहा 3 साल आइन के अंदर जो तरमीम करनी है वो भी कर लो। तो अब इन चीज़ों के ऊपर, इन मुंतखब लोगों को बिसाखियाँ बनने के ऊपर तो हमें करनी चाहिए, वो लान तान वाला जो लफ्ज़ है बुरा लफ्ज़ है लेकिन वो करनी चाहिए कि आइंदा से किसी की बिसाखी ना बने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसले भी तो दुरुस्त आने चाहिए। ये मैं मलिक साहब गुजारिश है, आपने बड़ा दुरुस्त तजिया किया, मेरे भाई डॉक्टर साहब ने भी कहा कि जी जी आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी प्लीज कंटिन्यू। मेरी आवाज आ रही है मलिक साहब? जी आ रही है आवाज, प्लीज कंटिन्यू। जी मैं गुजारिश ये कर रहा था कि पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि माशाल्लाह बहुत अरसे से रहा हमारी एस्टेब्लिशमेंट बड़ा अरसा पाकिस्तान के अंदर रूल करती रही, तो जो सियासतदान जिस दौर में सियासत में वारद हुआ, भुट्टो साहब अगर सियासत शुरू करते हैं तो अयूब खान का दौर है तो नेचुरली माशाल्लाह के साथ रहे, मियां नवाज शरीफ साहब अगर शुरू करते हैं तो जियाउल हक के दौर में शुरू करते हैं, ये भी बात दुरुस्त है। लेकिन एक बड़ा बुनियादी फर्क है, भुट्टो साहब अपने उसी पूरे टेन्योर के अंदर समझ के कि जो कुछ ये हो रहा है ये सिस्टम दुरुस्त नहीं, उसी मार्शलाई आमरियत को पूरे जोबन पे उसको चैलेंज करते हैं, उसके खिलाफ तहरीक चलाते हैं, एक के बाद दूसरे के खिलाफ चलाते हैं और फिर वो सिविल रूल की कोशिश करते हैं। वेरज मियां नवाज शरीफ आज पहले तो जियाउल हक के साथ रहे, उसके बाद कोलैबोरेशन में रहे, एजेंसीज के कोलैबोरेशन में रहे, और आज वो जो कुछ कह रहे हैं उसमें हमें प्रॉब्लम यह है कि वो किसी इखलास से नहीं कह रहे, जब अपने पांव जले तो उनको याद आया, पर चले इवन देन मैं इसको साइड पर रख देता हूं। अब आइए कि हमारे इदारों का रोल क्या, अगर हमारा यह ख्याल हो कि सियासतदान, क्योंकि मुल्क के अंदर आइन है तो पार्लियामान आइन के तहत काम करना शुरू करे और सियासतदान एकदम वॉलंटरली ठीक हो जाए, मेरा ख्याल में ऐसा नहीं होगा। अगर हमारा ख्याल हो कि पुलिस को इंडिपेंडेंट कर दे, अब सारे पुलिस अफसरान को बिल्कुल ठीक हो जाना चाहिए इखलाकी तौर पर, ऐसा नहीं होगा। अगर हमारा ख्याल हो कि जजेस जो हैं उनको बिल्कुल असूल के तहत आ जाना चाहिए, वो नहीं करेंगे। अगर हमारा ख्याल हो कि फौज बिल्कुल अपने आप को दायरा इख्तियार में ले आए आईनी, तो इस तरह वॉलंटरीली नहीं होगा। तो क्या चीज मिसिंग है? कानून, आईन, अदालतें, पार्लियामान, वो तो सारी महजब दुनिया में, उस तरक्की याफ्ता दुनिया में और हमारे हम एक जैसे मौजूद हैं, डिफरेंस क्या है, मिसिंग लिंक क्या है जो हम अचीव नहीं कर पा रहे, और वो बहुत अहम है, और वो है समाजी दबाव। लोगों का ओपिनियन, मलिक साहब हो सकता है मैं बिल्कुल गलत हूं, लेकिन मेरा यकीन यह है कि वेस्टर्न डेमोक्रेसी में कानून से, आइन से, इन सब चीजों से जो बाला काम है वो पब्लिक ओपिनियन है, आवाम का दबाव है। वहां कोई शख्स अपने इख्तियार को अगर अब्यूज करता है तो उसके खिलाफ तहकीकात होगी, सजा होगी, नहीं होगी, आवाम उसको इमीडिएटली सजा देती है, वो पुलिस वाला हो, वो फौज वाला हो, वो जज हो, वो सियासतदान हो, वो साफी हो, वो जो पब्लिक का इमीडिएट रिस्पॉन्स, हमारा मिसिंग लिंक या डेमोक्रेसी के लिए, डेमोक्रेसी जो दुनिया में जमहूरी निजाम है इसके लिए बुनियादी शर्त है समाजी अवामी दबाव। हमारे यहां अवामी दबाव हम पैदा नहीं कर पा रहे, उसकी तरफ हमारी ट्रेनिंग नहीं है, और वो मुआशरे जिनको हम तमसील बना के चलते हैं वहां के मुआशरे समाजी दबाव में बहुत आगे हैं, और वो हतमी फाइनल रोल अदा करता है दुनिया में। कहीं मेरे जहां तक मैंने पढ़ा है कभी भी फौज, अदलिया और सियासतदान बैठ के ये तय नहीं करते कि हमारी लाइंस क्या होनी चाहिए, लाइंस ऑलरेडी ड्रॉन है, लोग खड़े होंगे वो भी करें, वो ऑलरेडी आपस में डायलॉग तो उनका मौजूद है। कोई फोरम ऐसा नहीं है जिसपे फौज, जिसपे अदलिया, ये तमसील की बातें हैं, एक ख्याल की बातें हैं, जिसपे फौज, अदलिया और सियासतदान इकट्ठे बैठ, कोई इदारा नहीं है। इदारा अगर पार्लियामान है, पार्लियामानी फोर्सेज हैं, तो फिर वहां पे क्या आर्मी वजीर दिफा को अपना रिप्रेजेंटेटिव मान लेगी, और क्या अदलिया वजीर कानून को अपना रिप्रेजेंटेटिव मान लेगी कि वो बैठ के डायलॉग करे, या चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर बैठ के डायलॉग करेंगे? मेरी दानिश में ऐसा नहीं मुमकिन, क्योंकि डेमोक्रेटिक तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। हाँ, जो कानून और आईन है उस पर अमल दरामद करने की जरूरत है, लेकिन लोगों को खड़ा करने की, लोग जो समाजी डिफरेंस रहा है ना, कानून बन गए, आइन बन गए, इदारे बन गए, अदलिया बन गई, फौज बन गई, पुलिस बन गई, मीडिया बड़ा आजाद हो गया,
जो पीछे रह गया है वो समाज है, उस समाज को ऊपर उठाना होगा, क्योंकि हमारे यहां से ये ट्राइबल, ये ब्रादरियां, ये मजहबी तासुबात, ये फिरका वारियत, ये सारे टूटेंगे, हमारा समाज पीछे से प्रेशर बिल्ड करेगा, हमारे दिमाग दुरुस्त होंगे। मुसद्दिक मलिक सर जी, पब्लिक ओपिनियन जो है, मेरे ख्याल में ये ठीक कह रहे हैं। आई मीन मैं उसमें सिर्फ ये बात ऐड करूंगा कि पहले आइन बनता है, उस आइन की रूह से आगे चलती है, फिर अदलिया और एग्जीक्यूटिव जो है वो दो इदारे चलते हैं। ज्यादा तो यहां पे भी वैसे, लेकिन हम उसे मोड़ लेते हैं अपनी मर्जी के मुताबिक। इसका इर्तका बहुत मुख्तलिफ हुआ है। पाकिस्तान के अंदर जो हमारा एक्सपीरियंस हुआ ना, उसमें हमारी एग्जीक्यूटिव जो थी वो इंग्लिस्तान में बैठी हुई थी। तो पाकिस्तान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान, ये दो ऐसे ममालिक हैं जहां पे पहले एग्जीक्यूटिव आई और फिर उस एग्जीक्यूटिव के तहत जो है अदलिया और आइन की बात जो है वो शुरू हुई। तो ये बड़ी अजीबोगरीब पाकिस्तान के अंदर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की ये कैफियत है। और अभी जो चौधरी साहब जो बात कर रहे थे डीसी की, वो क्यों डीसी को सेलिब्रेट, किस डीसी को सेलिब्रेट कर रहे थे? उसी को जिसको एग्जीक्यूटिव ने लगाया था, जिसके पास अदलिया की भी ताकत थी और जिसके पास एग्जीक्यूटिव की भी ताकत थी। तो वो ऑल इनकम्पसिंग जो बाहर से एक एजेंट, क्योंकि एग्जीक्यूटिव का फंक्शन जो था वो हमारा जो वो कॉलोनियल दौर था वो मुल्क से बाहर था, तो उन्होंने एक ऐसा एजेंट ढूंढा डीसी के तौर पे जिसके पास तमाम ताकतें थी, जिसके पास तमाम आईनी ताकतें थी, अदलिया की ताकतें थी और एग्जीक्यूटिव की ताकतें थी। अब बाकी दीगर ममालिक की तरह हमारे यहां भी ये डिस्कशन खुल चुकी है कि नहीं, ये मुनासिब नहीं है, अदलिया को अलहदा रहने दो, एग्जीक्यूटिव को अलहदा करो, लेजिस्लेचर को अपना काम करना करने दो। हमारे यहां जो इस वक्त बात होती है, जब आईनी गुफ्तगू कर रहे हैं ना, शुरू करें डॉक्टर साहब, लेकिन अगर वो पुराना मॉडल जिसकी चौधरी सर्वर ने मिसाल दी, एक जुमला कह लो, तो अभी फैजाबाद धरने के दौरान आपने जो पिंडी वाले कमिश्नर को डीसी को फोन किया वो आपके काबू में है, आपका इस्लामाबाद वाला वो आपके काबू में है। नहीं नहीं, मेरा सवाल और है, वो मिसाल अगर बुरी थी तो फिर ये मिसाल अच्छी बनी। सर्वर साहब क्या इंग्लैंड के किसी पुलिस कमिश्नर को फोन करके कह सकते हैं फलां बंदे को इंसाफ दो? और मैं भी यही बात कर रहा हूं जो कायरा साहब कह रहे हैं कि जब हम आईनी गुफ्तगु शुरू करते हैं तो वहां पे आगे से जवाब आता है इदारों में टकराव। ये ऐसा नहीं है। जो इन्विजन किया गया था अमेरिका के अंदर, वो बड़ा वीक फेडरेशन इन्विजन किया गया था और सोचा था रियासतें आदमखोर होंगी। निकला क्या इन तमाम डिबेट्स के बाद के? नहीं, फेडरल गवर्नमेंट जो है वो भी बड़ी ताकतवर है और रियासतों के पास भी कुछ ताकतें हैं। तो पाकिस्तान में भी ये आईनी गुफ्तगु जो है, ये ना ड्राइंग रूम की गुफ्तगु है, ना थ्योरेटिकल गुफ्तगु है और ना इदारों से टकराव की गुफ्तगु है। ये गुफ्तगु होगी तो फिर ये जिस चीज को कह रहे हैं समाजी दबाव, कायरा साहब कह रहे हैं, अब ये एक मैं सियासी बात करने लगा, अगरचे आपकी बात तो आज बड़ी अच्छी चल रही है, इसमें कोई सियासत का इतना रुख नहीं था, लेकिन ये जो हम ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं, सड़कों के ऊपर जा रहे हैं, लाख डेढ़ लाख बंदा बाहर निकल रहा है, हम समझते हैं ये दबाव है, हम समझते हैं इसके जरिए वो गुफ्तगु शुरू होगी। और मैं समझता हूं दीगर पार्टीज भी जो हैं वो इस पे वेकअप करेंगी और मुझे बड़ी उम्मीद है कि अब सेनेट के अंदर जो हम गुफ्तगु करेंगे वो क्रॉस द बॉर्डर पार्टी सारे जो आपकी पॉलिटिकल कैंपेन है नवाज शरीफ की, उसमें मकसद जो है वो रिफॉर्म से ज्यादा अपनी जात नजर आती है। हो सकता है आपकी बात ठीक हो, लेकिन ये भी तो रिफॉर्म है नहीं, वो तो इस वक्त मैं समाजी दबाव की बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन मैं इस तकरीर में नहीं जाता। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि आपके गुमान में ये तो बात आनी चाहिए कि हो सकता है ऐसा ना हो, वो तो डिस्क्वालिफाई हो चुके हैं। अब अगर आज हम आजादी ख्याल की बात करते हैं, अगर आज हम जमात साजी की बात करते हैं, अगर आज हम अपनी जात से मिसाल बनना चाहिए ना, तो जात के ऊपर ही अगर सवाल, लेकिन इसके अलावा क्या बिल्कुल जो दुनिया में जो अगर मैं मान भी लूं आपकी बात के अंदर वहां जो कुछ डेवलप हुआ, इदारे, कानून, उनके रवैये, उनका कल्चर, वो इंडिजिनस डिमांड के तहत जनरेट हुआ, हमें उन्होंने बना बनाया। मैं भी यही कह रहा हूं, इंडिजिनस ग्रुप मैंने भी आपको यही कहा है बिल्कुल। और मैं सरोसा साहब आपसे इत्तफाकी सरोसा से ये कह रहा हूं कि जो इंडिजिनस ग्रोथ ना जब बेनजीर सिस्टम ले लिया है, बात तो कर लेने, मान लिया आपकी बात। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर बेनजीर को सियासत से निकालने के लिए अखलाकियात को इस्तेमाल किया जाता है और 17 जज बैठ के अखलाकियात को बाहर फेंकते हैं, तो ये डिबेट तो आज अब खुल जानी चाहिए ना कि इस मर्तबा क्या हुआ है। और अगर इस मर्तबा हो भी गया और आप बोलें कि हम पिछला नहीं करते, आने वाले वक्त के लिए कुछ चीजें तय करना चाहते, उसमें तो किसी का कोई फायदा नहीं है। अपनी जात को पीछे करके बाकी लोग ये बात तो खुलनी चाहिए ना, ये बात तो नहीं है। देखिए ना, मगर उस वक्त बेनजीर को फायदा हुआ इसका। चौधरी सरवर साहब से पूछते हैं, चौधरी सरवर साहब क्या तरीकाकार होना चाहिए?
دیکھیں جی پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے جو ہم کہتے ہیں کرتے ہیں اس میں بڑا فرق ہے. مصدق ملک صاحب کی میں بڑی عزت کرتا ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ وہ پارٹی کے اندر ان کی رائے ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اداروں سے ٹکراؤ نہیں چاہتے, جو مفاہمت چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ادارے اپنے اپنے دائرہ اختیار میں کام کریں. لیکن جب پاکستان تحریک انصاف جلسے کرتی ہے, جلوس کرتی ہے, دھرنا دیتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ملک کی مفاد کے خلاف کام ہو رہا ہے, یہ جو ہیں ملک میں کوئی ترقی نہیں ہونے دیتے, ملک کو معاشی طور پہ ترقی نہیں دینے چاہتے. اور اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پروٹیسٹ ہے, یہ جلسے ہیں, یہ جلوس ہیں, اس میں ہم ایک ڈبیٹ جو ہے شروع کر رہے ہیں. تو جو ڈبیٹ پاکستان تحریک انصاف نے شروع کی تھی کہ بھئی اس ملک میں الیکشن کو یقینی بنائیں کہ فیئر اور امپارشل ہونے چاہیے, الیکشن کمیشن جو ہے با اختیار ہونا چاہیے, تو اس ڈبیٹ کو کسی نے کوئی سیریس جو ہے توجہ نہیں دی. لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ یہ جو پولرائزیشن ہے یہ ہمارے ملک کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. ہمارے ملک کے مسائل بہت شدید اور سیریس قسم کے ہو رہے ہیں. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ 10 سال بعد اگر ہم نے پانی کے ایشو کو ڈیل نہ کیا تو پانی کی کمی سے اس ملک میں تباہی آئے گی. ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے کہ ہم نے پانی کو کیسے سیو کرنا ہے اور اس پانی کے بحران سے کس طرح ڈیل کرنا ہے. ہم پچھلے 70 سالوں میں کارخانوں کا گندا پانی زہر جو ہے دریاؤں میں جاتا ہے, وہاں ہم ٹریٹمنٹ پلانٹ نہیں لگا سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب ڈبیٹ کو ایشوز کی طرف لے کے آنا چاہیے, ہیلتھ پہ بات کرنی چاہیے, ایجوکیشن پہ بات کرنی چاہیے, ملک قرضوں میں جکڑا ہوا ہے اس پہ بات کرنی چاہیے, ایکسپورٹ کم ہو رہی ہیں, امپورٹ بہت زیادہ ہو رہی ہے, اس پہ بات کرنی چاہیے. اگر اجازت دیں تو آخری ایک گزارش کر لوں. ملک صاحب سمپل گزارش یہ ہے کہ جو عوام کے ایشوز ہیں اس کے ڈائیلاگ کے لیے اگر ہمارا خیال ہو کہ ہم کسی جگہ بیٹھ کے آپس میں گفتگو کرنے کے بعد اخلاقی طور پہ اس کے پابند ہو جائیں گے تو دنیا میں کوئی سماج ایسا آج تک نہیں گزرا جہاں پہ لوگ اخلاقی طور پہ انصاف کرنے لگے, اخلاقی طور پہ انصاف کر رہے, جو ایڈمنسٹریشن ٹھیک ہو گئی, اخلاقی طور پہ ٹیکس دینے لگے, ایسا کبھی نہیں ہوا. اس کے جو مروجہ طریقہ کار ہیں اس کے اوپر کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. بلا شبہ ہمیں معاشرتی دباؤ, آپ بھی ماس ایجوکیشن کر رہے ہیں, سیاسی جماعتوں کو بھی ماس ایجوکیشن کی طرف جانا چاہیے. آج کون سا ادارہ ہے جس کے پاس اختیار نہیں؟ کیا سپریم کورٹ کے پاس کون سا اختیار نہیں؟ الیکشن کمیشن کے پاس کون سا اختیار نہیں؟ پولیس کے پاس کون سا اختیار نہیں؟ پارلیمان کو کس نے روکا ہوا ہے قانون سازی کرنے سے؟ ہاں اگر کسی جگہ کوئی چھوٹا موٹا کلیش ہے تو یہ ضرور ہے کہ اگر آپ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف کریں گے تو کورٹ آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اپنی مرضی کے قانون سازی کریں لیکن کنفلکٹنگ انٹرسٹ کی نہ کریں, جو سو جو یا کسی فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف نہ کر دیں. اس حد تک عدالت بھی پابند ہے لیکن سبھی سفیئرس کے اندر آزادیاں ہیں. کام کرنے کے لیے میں پھر کہوں گا کہ ویسٹرن ڈیموکریسی کے جو نظام ہے اس کے پیچھے جو روح ہے ہماری, وہ روح میں سو رہی ہے, آرگنز ہمارے پاس ہیں. میں تو صرف یہ کہوں گا کہ جو ملک میں 70 سال ہوتا رہا ہے یہ ملک اس کا محتمل نہیں ہو سکتا اور یہ چیزیں رکنی ہوں گی. لوگ جس کو الیکٹ کریں گے اس کو رہنا ہوگا, جو ملک کا راستہ تعین عوام کریں گے اس پہ چلنا ہوگا. ڈاکٹر مصدق ملک صاحب, چودھری سرور صاحب اور قمر زمان قاہرہ صاحب, بہت شکریہ آپ سب ہمارے ساتھ رہے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.